बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज टलिनी बात्या विपद सेपटे पुणी आसूची नुआ लघुचाप आर सप्ताह पुणी एक लघुचाप नहीं सतर्क सूचना एने आकलन कर अंतर्जातीय पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोलस एपट राज्य में थराऊँच जाड़ा शीतर थरुची सारा ओडिशा सेपटे डराऊँच घन कुहुड़ी नहीं हाई अलर्ट तेज जाना पाणीपाग को नहीं डिटेल्स इनफर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मान को भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपने आमर ये चैनल में नुआ ही वीडियो देखुंते पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज बात्या परे पुणी एक लघुचाप भय एपटे जारी रही हाड़भंगा शीत आग को आहरी बढ़ शीतर प्रकोप आसंता 15 तारिख में पुणी होपे लघुचाप एने पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोलस पूर्वानुमान जहाँकि से पूर्वानुमान कर दक्षिण बंगोपसागर में पुणी एक लघुचाप नहीं संभव रही से कहते आउपटे जाड़े थरुची सारा ओडिशा राज्यर 6 सहर तापमात्रा 10 डिग्री तले रही केवल गोपालपुर और पुरी को छाड़देले बाकी सबु सहर तापमात्रा 15 डिग्री तले अच्छी आसंता काली अनुगुल झारसुगुड़ा खोर्धा और जगतसिंहपुर गोटे किंवा 2टी स्थान में शीत लहरी होबार रही पाणीपाग विभाग पक्षर येलो वार्निंग जारी कर अपरपक्षे पुणी 5 डिग्री तलक खसी ओडिशार दार्जिलिंग बा घु उदयगिरी तापमात्रा प्रबल जाड़े थरुची समग्र अंचल प्रबल जाड़ जो जनजीवन अस्तव्यस्त हो पड़ी गतकाली पारद 5.6 डिग्री रही बेले आज 4.4 डिग्री रेकर्ड कर पारद तलम होगा सहित शीतर प्रकोप बढ़िबार लगी ओडिशार सबुठार कम तापमात्रा एवं थंडार सहर भाव घु उदयगिरी चिह्नट होता बेले डिसेम्बर मास आरंभ शीतर प्रकोप दिन को दिन बढ़िबार लगी संज नईले शीतर प्रकोप बढ़िबा सहित राति जाड़ आरंभ हो जाउछे गत शनिवार सर्वनिम्न तापमात्रा 10.1 डिग्री रही बेले रविवार 5.6 और आज 4.4 डिग्री में पहुंची रेकर्ड करथिला कृषि वैषयिक गवेषणा केन्द्र और भारतीय पाणीपाग विभाग अपरपक्षे ग्रामांचल अर्थात सिपा एजु डड्डापड़ा रटिंगिया राइकला तमुसिंगिया लयरेजु गद्रिंगिया सिरिकी कर्मिंगिया मुकुलिंगिया आदि अंचल सर्वनिम्न तापमात्रा पाखापाखि 2 डिग्री रही अनुमान पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उत्तर अभ्यंतरण ओडिशार अनुगुल और झारसुगुड़ार गोटे किंवा 2टी स्थान में शीतर लहरी अनुभूत होउछे अभ्यंतरण ओडिशार कंधमाल कोरापुट और सुंदरगढ़ गोटे बा 2टी स्थान में घन कुहुड़ी परिलक्षित होउछी राउरकेला में तापमात्रा 7.2 डिग्री दारिंगबाड़ी में 7.5 डिग्री फुलबाणी में 8 डिग्री केन्दुझरगढ़ में 9.6 डिग्री झारसुगुड़ा में 7.6 डिग्री और अनुगुल में तापमात्रा 9 डिग्री रही तेज प्रबल शीतर थरुची सारा राज्य आगक आहरी बढ़ थंडा आसंता 2 दिन राज्य में शीतर लहरी अनुभूत हो सप्ताह जाए हाड़भंगा जाड़े पूरा राज्य थरिब राउरकेला केन्दुझर अनुगुल और फुलबाणी में पारद 10 डिग्री तले रहिब पहाड़िया स्थान में रातिर तापमात्रा आहरी खसब पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान एभली चित्र सामनाक आसी तेज सप्ताह पर पुणी एक लघुचाप बंगोपसागर पुणी एक लघुचाप नहीं संभव रही अंतर्जातीय पाणीपाग विज्ञानी जासन निकोलस पूर्वानुमान कर तेज लघुचाप पर पुणी बढ़ रातिर तापमात्रा थंडा कमिब एने सोया परिवेश और जलवायु केन्द्र सीईसी निर्देशक डॉक्टर शरद साहू कहते राज्यर असंभाल शीत अनुभूत हो 10टी स्थान में पारद 10 डिग्री तलक खसी